डॉक्टर साहब, मेरे बच्चे को रात के वक्त में बहुत खांसी होती है। सारा दिन ये बिल्कुल ठीक खेलता रहता है, लेकिन जब रात में सोता है तो ये बहुत ज्यादा खांसी करता है। इसकी क्या वजह हो सकती है? डियर पेरेंट्स, इसकी मोस्ट कॉमन रीजन है PND, पोस्ट नेजल ड्रिपिंग। होता क्या है कि सर्दी के मौसम में जब हवाएं खुश्क होती हैं, हवा में नमी का तनासुब काफी कम होता है। इवन हमारे रूम में तो जो नाक का रेशा होता है अमूमी, अगर अगर जुकाम नहीं भी है तो भी, या अगर जुकाम है तो भी, वो उसका फ्लो होता है, वो बाहर या अंदर की तरफ बहता रहता है। और जो बड़े लोग होते हैं उसको रेशे को अपने को निकालने की अहलियत रखते हैं, लेकिन छोटे बच्चों से रेशे को अपने टेपर नहीं किया जा सकता। ठीक है, वो अपना रेशा आगे की तरफ नहीं गुजार सकते, जिसकी वजह से होता क्या है, जब बच्चा रात में सोता है और सर्दी और खुश्की की वजह से वो रेशा थिक हो जाता है, गाढ़ा होके नाक से गले में जम जाता है। तो उसकी वजह से बॉडी एक गला नॉर्मल रिफ्लेक्स देता है, रिस्पॉन्स देता है कि उस गला जो इरिटेट हो रहा है, उसमें रेशा जमा हुआ है, उसको बच्चा निकालने की कोशिश करता है। ये एक नॉर्मल प्लस प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स है। इस किस्म की खांसी को, जो बहुत ज्यादा इरिटेटेड नहीं है, दिन के वक्त नहीं हो रही, चेस्ट बच्चे की क्लियर है, तो और सिर्फ रात को गला साफ करने के लिए बच्चा खांसी कर रहा है, तो ये प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स है। इसको रोकने के लिए सिरप नहीं दिया करते, बच्चा इसको खुद ही निकालने की कोशिश करता है। इसके लिए आप कर क्या सकते हैं? आप नॉर्मल सलाइन ड्रॉप्स बच्चे के नाक में डाल सकते हैं, बच्चा अगर छोटा है, ताकि उसकी डाइल्यूशन हो जाए और रेशा इजीली निकल जाए। दूसरा, आप कमरे में ह्यूमिडिफायर यूज कर सकते हैं ताकि एनवायरनमेंट के अंदर ह्यूमिडिटी थोड़ी सी रहे। तीसरा, आप बच्चे की हाइड्रेशन इंप्रूव कर सकते हैं। उसको, अगर बच्चा 6 महीने से बड़ा है तो वाटर इनटेक थोड़ा थोड़ा करके बार बार दे सकते हैं, और अगर छोटा है तो उसको फ्रीक्वेंट फीड्स दे सकते हैं। उसमें उसके लिए जो पानी होता है वो काफी होता है। ये चीजें करेंगे तो इस जो रात के वक्त की अमूमन खांसी है और जो दिन के वक्त नहीं होती, वो काफी बेहतर हो जाएगी और बच्चा रिलैक्स होकर सोया रहेगा। शुक्रिया।